एवरीवन गुड मॉर्निंग, वेलकम टू अनदर ब्लॉग। बहुत दिनों बाद, मुझे खुद नहीं पता मैंने लास्ट कब ब्लॉग बनाया था मुझे। तो फिलहाल तो हितिका चली गई है, अभी 7 बज रहा है। ठीक, आज भी मन नहीं था स्टार्ट करने का, तो सोची करती हूँ करके। जैसे कि आज से नवरात्रि भी चालू है, तो कल थक रहे हैं, फुल डाउट में सोना है नहीं सोना है, क्योंकि मोबाइल में भी जितना जगह देखे तो सोते नहीं है बोलते। बट रात 9 बजे से 2:30 बजे तक कौन भी जग पाएगा, ये बताओ ना। भले आप कितना भी दोपहर में सो लो, आपको नींद आ ही जाएगी कुछ वैसे है। फिर मैं सो गई थी, सारा कुछ भगवान के ऊपर सौंप के। हाँ, देख लेना, सो गई थी 10:30 बजे सो गई थी, क्योंकि दिन का नहीं पता लेकिन रात को मेरे को बहुत नींद आती है। बिस्तर में पड़ते के साथ मैं सो जाती हूँ। एंड वही 2 दिन से वेदर भी क्लाउडी है, बारिश हो रही है। कल तो मोबाइल में अलर्ट का मैसेज आया था कि ओले गिरेंगे, आंधी तूफान होगा, कुछ नहीं हुआ। लेकिन हमारे यहाँ पे नहीं, रायगढ़ तक बताया था मैंने। फिलहाल चाय रेडी है, चाय पीते हैं। एंड टिफिन में आज तोरई की सब्ज़ी एंड रोटी, घी चुपड़ी हुई। एंड मेरी आईब्रोज इतनी बड़ी हुई है ना, फ़ोन में तो और देखो ब्लर हो जाता है वो। बहुत मोटी थी मेरी आईब्रोज, तो ये बना बना के उड़ गई कि झड़ गई, मेरे को समझ में नहीं आता। तो मैं सोच रही इस बार फुल बढ़ जाए, उसके बाद बनाऊंगी करके। हे एवरीवन, वेलकम बैक अगेन। तो शावर ले लिया, जस्ट पूजा करके आ रही हूँ। एंड पूजा करते करते अचानक से पापा की याद आ गई। कैसे याद तो रोज़ ही आती है यार। एक दिन शायद ही गया जब मैंने उनके बारे में नहीं सोचा, लेकिन वही है कि सबसे ज़्यादा मम्मी और मैं ही मिस करते हैं उनको। अगले महीने मेरे ससुर की बरसी है, तो अचानक से वो ध्यान में आया। फिर याद आया कि पापा मम्मी अगले साल दोनों साथ में गए थे। एंड ज़्यादा टाइम की बात भी नहीं है, बोल नहीं सकते ना इंसान आज है कल नहीं है करके। पापा नहीं रहेंगे इस बार, ऐसे है कुछ। बहुत मनमौजी थे वो, अपनी लाइफ अपने हिसाब से जी, अपने शर्तों पे जी। उनको कभी फैमिली का टेंशन नहीं था, ना ही अपने बच्चों का। उनको हमेशा अपनी देखनी थी, इसीलिए वो अपने हिसाब से चले भी गए बोली। खैर कोई नहीं। हे गाइस, वेलकम बैक अगेन। मैं आ गई अभी किचन में रोटी बनाने। 9:30 से ज़्यादा हो गया, पतिदेव आए नहीं एंड मुझे लग गई है भूख। तो आई थॉट क्यों ना रोटी बनाया जाए। एंड अभी गर्मी के टाइम चींटियाँ इतनी परेशान करती है ना, आटा गुथा रहेगा पूरा उसके अंदर। तो मैं अभी यहाँ पर लक्ष्मण रेखा खींच के उसके बाद आटा रखे गई थी। सो ही गए, ये रहा मेरा ब्रेकफास्ट। वैसे तो ये 3 रोटी है, लेकिन मैं 2 रोटी बनाती हूँ, अपने लिए शॉर्टकट मारती हूँ हमेशा। एंड ये रही तोरई की सब्ज़ी एंड बहुत सारा खीरा। ब्रेकफास्ट तो हो गया। पतिदेव लेके आ रहे हैं पानी वाली जो डब्बा है ना पानी का। इसमें वो कोलकाता से लेके आए हैं डब्बा स्पेशली, क्योंकि उनको पानी लाने में बाल्टी में बड़ा दिक्कत है। बहुत दूर भी है तो बाइक में लाते हैं। तो ये डब्बा कोलकाता से आया है इस बार, यहाँ पे तो मिलता नहीं है बोले, तो इसमें भर के लेके आते हैं। तो जैसे कि अब नवरात्रि चले तो 9 दिन बिल्कुल सादा सरबता। तो सब्जी है तो रहेगी, दाल बना दूँगी और रायता बना दूँगी, बस हो गया। जिसको खाना है खाओ, नहीं खाना है मत खाओ। अच्छी खासी ब्रेकफास्ट करो, सब कुछ करो, एकदम से इतना तेज हार्ट बीट बढ़ गया है सर। तो पतिदेव यहाँ पे खटिया लगाए थे, क्योंकि बेड वहाँ पे हवा नहीं आ रही। लगा के मेरे को सुला के नहाने। कब क्या होगा कुछ हो नहीं है ऐसा। खाना वाना खा के मैं आ गई हूँ। दोनों बाप बेटे बैठे हैं, अभी भी उन लोग का चल रहा है, खाए जा रहे हैं। पटर पटर लगाया, इतिका पूरी स्टोरी बताती स्कूल में क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो मैंने रायता नहीं बनाया,
आम की चटनी बनाई थी मीठी वाली, सॉरी आम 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 का डिस्कशन चला तो मेरे मन में भी आम आया, सॉरी टमाटर की। वेलकम बैक अगेन। अभी हो गई शाम के शाम कहाँ 3:30 बज रहा है बोलो। तो अभी 2-3 दिन वेदर थोड़ा क्लाउडी था, बारिश हो रही थी तो ठंडा वेदर, ऐसे लग रहा है शाम हो गई करके। ठीक है, उसके पापा का घर घोड़ा स्कूटी को बेच दे रहे हैं क्योंकि वो पढ़े पढ़े यहाँ पर मतलब कबाड़ा ही हो रही है, तो उसके लिए मतलब थोड़ा उसको चालू करवा के तो देना पड़ेगा, साल भर से बंद पड़ा है तो फिर वो गाड़ी वाला खोल खाल के क्या किया, बोलता है कि गाड़ी भक भक के कैसे करता है ना, झटके दे टाइप कुछ, तो वैसे कुछ, तो उसका एक अंदर का सामान बदलना पड़ेगा। ज़्यादा भी नहीं, 150-200 का सामान है वो, लेकिन वो मिल ही नहीं रहा है, तो उसी के लिए गए घर घोड़ा अगर मिल जाएगा तो बनवा के, क्योंकि जिसको देना है वो भी हर दिन फ़ोन कर रहा है, उसको भी इमरजेंसी कि भाई कब दे रहे हो कुछ वैसे। तो हितिका गई तो मैं बोली जाओ तुम भी घूम कर, उसके पापा गए तो मैं उसको बोली तुम भी जाओ घूम के आ जाना, मोमोज ले आना। बहुत दिन से मेरा मोमोज खाने का मन कर रहा है, लेकिन घर में बनाने के लिए बहुत आलस लग रहा है, बहुत ताम झाम करना पड़ता है ना, तो मैं सोच रही हूँ कि मंगवा ही लो। एंड लाइट नहीं है, कब आएगा क्या पता। सो के उठते हो ना, फिर पानी पियोगे, उसके बाद से हार्ट बर्निंग यहाँ पे चालू हो जाते हैं। पानी भी कुछ ज़्यादा ही पी लेती हूँ, आधा बोतल तो आराम से। तो जब से फील हुआ है कि पानी पीने से हो रहा है, पानी थोड़ा थोड़ा पीती हूँ, लेकिन वो हार्ट बर्निंग होनी ही है बोले, कुछ वैसे है बोले। एंड पता नहीं क्यों ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही है बहुत ज़्यादा आज। सुबह ख़राब लगा, लेटी थी थोड़ी देर, फिर अच्छा लगा, फिर आ गई खाना वाना बनाने, बैठ के टाइम पास करके, कोई मतलब नहीं, आलस करके पड़े रहोगे टाइप। तो हे एवरीवन, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू अ न्यू ब्लॉग आफ्टर सो मैनी डे। बिल्कुल भी मन नहीं करता ब्लॉग शूट करने का अभी मेरा। आज कुछ है, मतलब जो सिंधु लोगों का उनका कुछ है, तो स्कूल से आज हॉलीडे है बोले, तो काम में लगे घर का। एंड मैं भी चाय बना रही हूँ, हम लोग उठे भी लेट में, आज 8 बजे उठे। यहाँ पर मैंने शावर वार ले लिया, मैं खाली उठ के अंदर झाड़ू ही लगाई और चाय वाय बनाई। अनितिका लगी आज सफाई अभियान में, पूरा एकदम क्या मूड है उसका वही जाने। ये देखो अभी यहाँ लगी है, पोछा लगाई है, प्लस आंगन झाड़ू लगाई है। आंगन तो मैं लगा लेती हूँ, उसको मना भी किया मैंने कि मैं लगा लूँगी, बट क्योंकि उसमें डंडा लगा हुआ है। फिर फ्रिज के ऊपर डस्टिंग कर दी है, बर्तन जमा दी, ये वाला बेडशीट चेंज करना है, आज धोना है। तो फिलहाल तो आज ब्रेकफास्ट कुछ नहीं बनाया, ना बनाऊंगी, मुर्रा खाएंगे सब। छुट्टी वाले दिन ना वही होता है, क्या बनाओ वरना स्कूल रह जाता तो चलो सब्जी रोटी तो बननी है, नहीं बनेगा तो पोहा तो बनेगा, तो ऐसे हो जाता है। मैं जस्ट पूजा करके उठी हूँ, तो देख रही हूँ कुछ कर ही रही, उसको मैं बोल रही हूँ शार ले लो, पापा आते होंगे करके। आज थोड़ा गर्मी भी लग रहा है। अलमारी में है, देखना पड़ेगा कहाँ पे है। यहाँ पर एक तरफ बन रहा है आलू बरबटी और एक तरफ बनाऊंगी सोया चंक्स। करके मैं बैठी नहीं हूँ, सीधे मतलब कुकिंग में लग गई, क्योंकि फिर आलस लगेगा ना, फिर जो मेरे को पता है मैं फिर 11:15 हो रहा है, इसीलिए बना लिया जाए सोची। तो देखिए खाना बनाते बनाते गैस ख़त्म। जो हो सकता है बताओ, एक तो वैसे ही खाना बनाने का मन नहीं कर रहा है, बस सिलेंडर निकालो लगाओ, ये करो वो करो। काम धाम सारा हो गया, फिलहाल नारियल पानी लेके बैठे हूँ। पतिदेव अभी आ रहे हैं, सुबह गए वो 10 बजे से स्कूटी लेने के लिए, स्कूटी बनवाने के लिए दिए थे, अब उसको बेचेंगे, अब उसका कोई काम नहीं है बोलो, इसीलिए। तो फेयर कॉपी में गलत क्यों कर रहे हो तुम? कितने बार बोल दूँ रफ में किया करो करके, देखो
बड़ा गंदा लगता है एपी फिश। पहले मुझे ठीक लगा, लास्ट में जाएगी। सुंदर दिख रहा है, देखो कितना अच्छा। हे एवरीवन, अभी बज रहा है शाम के 5:45। तो मैंने जो सुबह नारियल पानी पिया ना, उसमें बिल्कुल भी पानी ही नहीं था, 2 घूंट पानी निकला, बाकी पूरा उसमें नारियल हो गया था। तो मैं सो के उठी 3:45 जैसे, फिर थोड़ा बैठ पे ही रही बोलो। फिर उठोगे तो भूख तो लगनी चाहिए बोलो, तो वही नारियल खाई, 2 संतरे खाई, फिर भी पेट भर ही नहीं रहा है बोलो। फिर अभी चाय चढ़ाने गई, सोची चलो चाय में बिस्किट या मुर्रा को ऐसे हल्का फुल्का, कुछ ज़्यादा हैवी नहीं खाना है सोची थी। तो देख रही हूँ चीनी खत्म है, तो अब क्या सोचूं, क्या मतलब सोच रही थी क्या खाऊं। तो थोड़ा सा चावल में यहाँ पे सब्ज़ी लेकर इसी को खाती हूँ, फिर जाऊँगी बाहर थोड़ा घूमूंगी। शाम हो गई है, बाहर निकली हूँ घूमने, पर बिल्कुल भी घूमने का मन नहीं कर रहा है, गर्मी लग रही है। तो पर भी थोड़ा धीरे धीरे चल रही हूँ बोलो।